discuss. Or let us start with case study question. There is only one case study type question, 5 assertion reason question, and other all others are MCQs. So hum pehle case study dekh lete hain. Transformer pe given hai. The large scale transmission and distribution of electrical energy over long distances is done with the use of transformers. The voltage output of generator is stepped up. It is then transmitted over long distances to an area substation near the consumers. There, the voltage is stepped down. It is further stepped down at distributing substations and utility poles before a power supply of 240 volt reaches our homes. Ab questions hain on the basis of this. They have just told us the role of transformer in distributing electricity. We know that jab power stations pe electricity produce hoti hai, so first it is stepped up. Usko 22,000 volt pe increase karte hain taki power losses kam ho, heat losses kam ho, aur fir usko street transformers tak bhejte hain. Street transformers step down transformers hote hain. वो 22,000 वोल्ट को दोबारा से 220 वोल्ट में कन्वर्ट करके हमें सप्लाई करते हैं होम्स में. ठीक है, तो दिस इज अ रोल ऑफ ट्रांसफार्मर इन डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी. वही उसी के ऊपर पैराग्राफ गिवन है. अब क्वेश्चंस हैं, विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स इज ट्रू. फर्स्ट इज एनर्जी इज क्रिएटेड. एनर्जी इज क्रिएटेड व्हेन अ ट्रांसफार्मर स्टेप्स अप द वोल्टेज. Second, a transformer is designed to convert AC to DC voltage. Step up transformer increases the power for transmission. Step up transformer decreases, step down transformer decreases the AC voltage. So which of the options is correct? First, energy is created when transformer steps up the voltage. Energy to create ho nahi sakti, ye galat hai. A transformer is designed to convert AC to DC voltage. No, वो rectifier करता है. Transformer AC को AC में ही रहने देता है, but ये increase या decrease कर सकता है बस AC को ही. तो ये भी wrong है. Third है, step up transformer increases the power for transmission. शिवम क्या कहते हो, is it okay or not? Does power को थोड़ा बढ़ाएगा. हाँ, power को नहीं बढ़ाता ये. पावर लॉस, पावर बढ़ाने का मतलब है पावर लॉसेस इंक्रीज हो, ये तो रिड्यूस करता है पावर लॉसेस इन द फॉर्म ऑफ हीट. फोर्थ है, स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर डिक्रीजेस एसी वोल्टेज. ये करेक्ट है क्या? नहीं, ये ठीक है, ये ठीक करेक्ट है. तो आपका फोर्थ ऑप्शन करेक्ट है. स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर स्टेप्स डाउन एसी वोल्टेज, इट डिक्रीजेस एसी वोल्टेज. नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट पार्ट है इसका, इफ सेकेंडरी कॉइल has a greater number of turns than the primary, then secondary के number of turns greater है, तो कौन सी option true है? Step up transformer हुआ ना वो, तो first है the voltage is stepped up and arrangement is a step up transformer. Second है voltage is stepped down and arrangement is step down transformer. Third है current is stepped up and arrangement is step up transformer. Fourth is current is step down and the arrangement is called a step down transformer. So, कौन सी option correct है? Very clear. A option is correct. A option. ये step up है और voltage को increase कर रहे. Current फिर decrease हो रहा हो. तो इसलिए third part में उन्होंने बोला है कि current step up हो रहा है, वो गलत है. इसका second next part है, we need to step up the voltage for power transmission so that. कौन सी ऑप्शन, क्यों हम स्टेप अप करते हैं? सो दैट फर्स्ट है करंट इज रिड्यूस्ड एंड कॉन्सिक्वेंटली आई स्क्वायर आर लॉस इज कट डाउन. सेकंड इज वोल्टेज इज इंक्रीज्ड एंड पावर लॉसेस आर आल्सो इंक्रीज्ड. लॉसेस तो हमने बिल्कुल नहीं बढ़ाना. द पावर इज इंक्रीज्ड बिफोर ट्रांसमिशन इज डन. नहीं, पावर भी नहीं बढ़ाते हम. द वोल्टेज इज डिक्रीज्ड सो वी स्क्वायर ओवर आर लॉसेस आर रिड्यूस्ड. अब आपको फर्स्ट और लास्ट थोड़ी करेक्ट लग रही होगी. अब इनमें से कौन सी है? क्योंकि इन दोनों में उन्होंने बोला है कि लॉसेस आर रिड्यूस्ड, पर कौन सी करेक्ट है, ए की डी? बताओ मयंक, व्हाट डू यू से? मयंक, व्हाट डू यू से रिगार्डिंग दिस? तुषार, व्हाट डू यू से?
मैम लास्ट वाला ऑप्शन रिपीट करना. लास्ट थी वोल्टेज इज डिक्रीज्ड सो वी स्क्वायर ओवर आर लॉसेस आर रिड्यूस्ड. ये ठीक लग रही है, होना चाहिए क्योंकि पावर ट्रांसमिशन लाइन फीड्स, ये न्यूमेरिकल है नोट करिए, a power transmission line feeds input power at 2300 volt to a step down transformer with its primary windings having 400 volts. The number of turns in secondary in order to get output power at 230 volt are 440 400 4000. ye options likh lo. A power transmission line feeds input power at 2300 volt ये primary power है, to a step down transformer with its primary windings having 4000 turns. आपको पता है ना step down transformer में number of turns in primary coil is more, तो ये primary coil के number of turns दिए हुए हैं. What is the number of turns in secondary coil to get output power at 230 volt? चलिए कौन सा formula use होगा? Varun, which formula we will use? Varun, कौन सा formula use करेंगे हम यहाँ पे NS निकालने के लिए? Varun बताओ, ये रिलेशन नहीं है हमारे पास, ई एस ओवर ई पी इज एन एस ओवर एन पी. वोल्टेज इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू नंबर ऑफ टर्न्स इन ट्रांसफार्मर. चलिए सॉल्व करिए, बताइए एन एस क्या आ रहा है, नंबर ऑफ टर्न्स इन सेकेंडरी कितना आ रहा है. व्हाट इज द नंबर ऑफ टर्न्स इन सेकेंडरी? 4000. अरे एनपी भी 4000 था, वो तो हो ही नहीं सकता. अच्छा 4000 था, ठीक है. कितना आ रहा है, चलो सॉल्व करते हैं. एनएस इज ईएस ओवर ईपी इनटू एनपी. ईएस है 230, ईपी इज 2300 एंड एनपी इज 4000. दो ये कट गई, 400 नंबर ऑफ टर्न्स इज 400. एक जीरो यहाँ पे है, ये सो 400 टर्न्स आर देयर इन सेकेंडरी कॉइल इन दिस स्टेप डाउन ट्रांसफॉर्मर. गॉट इट? कोई डाउट इसमें? चलो अब हम असर्शन रीजन करते हैं. इसमें 5 assertion reason question दिए हैं, 45 नंबर से लेके 49. बच्चे आप देखोगे कि सैंपल पेपर में बहुत सारी इंटरनल चॉइस भी हुई है, बट फॉर योर काइंड इंफॉर्मेशन स्कूल में चॉइस नहीं मिलेगी आपको इंटरनल कभी भी, आपको बोर्ड के पेपर में ही मिलेगी. ठीक है, तो आपका जो टर्म 2 होगा, टर्म 1 होगा नवंबर में, उसमें आपको इंटरनल चॉइस आएगी बोर्ड की साइड से, बट हम स्कूल के पेपर में नहीं देंगे आपको. ठीक है, चलिए असर्शन लिखिए. To increase the range of an emitter, we must connect a suitable high resistance in series to it. Reason. The emitter with increased range should have high resistance. So, क्या हम ऐसा करते हैं? Do we connect
high resistance in series to emitter to increase the range of emitter. क्या हम ऐसा करते हैं? हम शंट को पैरेलल में लगाते हैं. हाँ, उसमें शंट लगाते हैं पैरेलल में. वो तो गैल्वेनोमीटर के साथ लगाते हैं ना. ये एमिटर की बात कर रहे हैं. एमिटर का रेजिस्टेंस हाई होना चाहिए कि लो होना चाहिए? हाँ, एमिटर का रेजिस्टेंस हाई होना चाहिए कि लो? लो होना चाहिए ना, है ना? एमिटर का जो रेजिस्टेंस है क्या लो होना चाहिए? लो होना चाहिए. तो ये कह रहे हैं उसकी रेंज बढ़ाने के लिए हम उसका रेजिस्टेंस हाई रखते हैं. क्या ये ठीक है? इज इट करेक्ट? व्हाट डू यू से? उसमें नो डाउट हम एमिटर के साथ एक हाई रेजिस्टेंस सीरीज में लगाते हैं, ठीक है, वो तो लगाते हैं. पर उसका पर्पस क्या है? कि इसकी रेंज बढ़ाने के लिए हम लगाते हैं कि नहीं लगाते हैं? तो ये गलत है. इसमें ऐसे नहीं है, हम एक लो रेजिस्टेंस पैरेलल में ही लगाते हैं. हम एमिटर की रेंज बढ़ाने के लिए हम लो रेजिस्टेंस कनेक्ट करते हैं पैरेलल में, वही शंट. तो ये फिर रॉन्ग हो गया आपका, ठीक है? एक मिनट, ये ठीक है कि रेंज बढ़ाने के लिए हमें एक सूटेबल हाई रेजिस्टेंस इन सीरीज, ये भी लिखा हुआ है, ये भी ऑप्शन दिख रही है मुझे, ठीक है, करेक्ट है. तो फिर वो उसका रीजन भी हो ही गया. फिर तो ए आएगा इसका आंसर. इसका आंसर है ए पार्ट, ठीक है? तो नोट कर लो आप. वो तो गैल्वेनोमीटर है ना, गैल्वेनोमीटर के साथ आप एक लो रेजिस्टेंस लगाओगे. एमिटर की रेंज बढ़ाने के लिए हाई रेजिस्टेंस सीरीज में लगाया जाता है. तो ये करेक्ट है. और वो उसका रीजन भी फिर यही है कि उसका हाई रेजिस्टेंस होना चाहिए रेंज बढ़ाने के लिए, ठीक है? चलो, सेकेंड क्वेश्चन है सर्शन रीजन का. सेकेंड क्वेश्चन, असर्शन. एन इलेक्ट्रॉन हैज अ हाई पोटेंशियल एनर्जी. एन इलेक्ट्रॉन हैज अ हाई पोटेंशियल एनर्जी व्हेन इट इज एट अ लोकेशन एसोसिएटेड विद अ मोर नेगेटिव वैल्यू ऑफ पोटेंशियल एंड एट अ लो पोटेंशियल एनर्जी व्हेन एट अ लोकेशन एसोसिएटेड विद अ मोर पॉजिटिव पोटेंशियल. तो क्या ये ट्रू है? मतलब वो कह रहे हैं कि इलेक्ट्रॉन की हाई पोटेंशियल एनर्जी होती है व्हेन इट इज एट अ लोकेशन एसोसिएटेड विद अ मोर नेगेटिव वैल्यू ऑफ पोटेंशियल एंड अ लो पोटेंशियल एनर्जी व्हेन एट अ लोकेशन एसोसिएटेड विद अ मोर पॉजिटिव पोटेंशियल. और रीजन है, इलेक्ट्रॉन्स मूव फ्रॉम अ रीजन ऑफ हायर पोटेंशियल टू द रीजन ऑफ लोअर पोटेंशियल. इलेक्ट्रॉन्स किधर से किधर जाते हैं? ये तो ठीक है, रीजन तो ठीक है कि वो हाई पोटेंशियल के रीजन से लो पोटेंशियल के रीजन में जाते हैं, ठीक है? ये तो ठीक है, ठीक है, कि हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल में जाते हैं, ये तो करेक्ट है. अब आप ये देखिए कि असर्शन करेक्ट है कि नहीं. इज असर्शन करेक्ट और नॉट? देखो, अगर वो नेगेटिव मोर नेगेटिव वैल्यू की साइड पे है इलेक्ट्रॉन, तो नेगेटिव नेगेटिव क्या करेंगे? रिपेल करेंगे, लाइक चार्जेस रिपेल करेंगे. तो हमें अगेंस्ट रिपल्शन कुछ वर्क करना पड़ेगा इलेक्ट्रॉन को वहीं पे स्टेबल रखने के लिए. तो उसकी पोटेंशियल एनर्जी बढ़ जाएगी, अमाउंट ऑफ वर्क डन इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है? और लो पोटेंशियल एनर्जी, जब मोर पॉजिटिव पोटेंशियल, वहां पे अट्रैक्शन होगी, तो अट्रैक्शन के अगेंस्ट भी हमें कुछ वर्क करना पड़ेगा, है ना? तो दोनों केसेस में पोटेंशियल एनर्जी तो स्टोर होगी. तो हाँ, ठीक है, आप कह सकते हो कि नेगेटिव वैल्यू ऑफ पोटेंशियल पे हाई पोटेंशियल एनर्जी होती है और पॉजिटिव पोटेंशियल की साइड पे लो पोटेंशियल एनर्जी होती है, ये आप कह सकते हो. तो क्या इनका कोई आपस में लिंक है? यस. व्हाट डू यू से? व्हाट वुड बी द आंसर? यस, व्हाट वुड बी द आंसर अकॉर्डिंग टू यू? बताइए. इसका कोई रीजन तो बन नहीं रहा. उन्होंने वो इसके अंदर इलेक्ट्रॉन्स के डायरेक्शन का हमारे को फ्लो बताया. क्या क्या दोबारा बोलो? रीजन
मैम रीजन में उन्होंने तो फ्लो का प्लान है हमारे को कि फ्लो कौन से थे कौन से कहां तक होता है और एक्सप्रेशन में हमारे को एनर्जी का था रीजन भी बच्चे लाउड बोलो समझ नहीं आ रही आवाज एक्सप्लेनेशन ठीक नहीं हो रही क्योंकि उसके अंदर उन्होंने मेरे को फ्लो के बारे में बताया और ऊपर को एनर्जी की बात हो रही है असर्शन में हां असर्शन करेक्ट लग रही है आपको असर्शन करेक्ट लग रही है पहले आपको यस मैम वो तो ठीक असर्शन करेक्ट है क्योंकि वैसे भी जब न्यूक्लियस से बहुत दूर होता है ना इलेक्ट्रॉन तो उसकी पोटेंशियल एनर्जी मैक्सिमम होती है मतलब पॉजिटिव न्यूक्लियस से दूर होता है जब पॉजिटिव न्यूक्लियस के पास होता है तो उसकी पोटेंशियल एनर्जी लो होती है तो ठीक है वही सिचुएशन दी हुई है असर्शन इज करेक्ट रीजन इज ऑल्सो करेक्ट बट रीजन इज नॉट करेक्ट एक्सप्लेनेशन फॉर ए तो आप ये आंसर दे सकते हो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं नेक्स्ट है अ मैग्नेटिक नीडल असर्शन अ मैग्नेटिक नीडल फ्री टू रोटेट इन अ वर्टिकल प्लेन ओरिएंट्स इटसेल्फ विद इट्स एक्सिस वर्टिकल एट द पोल्स ऑफ अर्थ एक नीडल जो वर्टिकल प्लेन में रोटेट कर सकती है वो अपनी एक्सिस वर्टिकल रखती है एट द पोल्स ऑफ अर्थ रीजन एट द पोल्स ऑफ अर्थ हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट ऑफ अर्थ मैग्नेटिक फील्ड विल बी जीरो आपको पता है कि एंगल ऑफ डिप बिकम्स 90 डिग्री एट द पोल्स तो वहां पे डिप सर्कल की जो नीडल है वो वर्टिकल हो जाती है ठीक है तो क्या इसमें अब ये प्लेन का देख लो कि क्या हिसाब किताब है यहाँ पे कि फ्री टू रोटेट इन अ वर्टिकल प्लेन है रीजन बिल्कुल ठीक है कि एट द पोल्स ऑफ अर्थ हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट ऑफ अर्थ मैग्नेटिक फील्ड विल बी जीरो वहां पे वर्टिकल कंपोनेंट होगा हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट नहीं होगा इसीलिए डिप सर्कल की नीडल वर्टिकल हो जाती है असर्शन देखिए अब कि अर्थ के पोल्स पे नीडल वर्टिकल हो जाती है वो तो ठीक है बट वो इट इज फ्री टू रोटेट इन अ वर्टिकल प्लेन इज दिस स्टेटमेंट हैज इज दिस स्टेटमेंट हैविंग एनी लिंक बताइए वर्टिकल प्लेन में जो रोटेट कर सकती है क्या उसके साथ कोई कनेक्शन है तुषार आप बताओ यस तुषार क्या क्वेश्चन था रिपीट करना क्वेश्चन ये है कि अ मैग्नेटिक कंपास नीडल फ्री टू रोटेट इन अ वर्टिकल प्लेन ओरिएंट्स इटसेल्फ विद इट्स एक्सिस वर्टिकल ऑन द पोल्स उसकी जो एक्सिस है उसकी नीडल है वर्टिकल हो जाती है पोल्स पे जाके अर्थ के पोल्स पे जाके तो क्या ये ठीक है तो नीडल जो है वो वर्टिकल प्लेन में रोटेट कर सकती है तो वहां पे हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट जीरो होता है वो तो ठीक है असर्शन बताइए वो ठीक है कि नहीं मैम ठीक है यस मैम ठीक ही है हाँ नीडल वर्टिकल हो जाती है इसका मतलब एंगल ऑफ डिप 90 डिग्री होगी ठीक है तो वो उसको एक्सप्लेन भी कर रहा है तो इसका आंसर ए आ जाए ठीक है ए आंसर आ जाए चलिए नेक्स्ट देखते हैं आपके पास है पेपर बच्चे खुला हुआ मैंने ग्रुप में डाल दिया था तो अगर पेपर है तो देखिए वहां से असर्शन अ प्रोटॉन एंड एन इलेक्ट्रॉन विद सेम मोमेंटा एंटर अ मैग्नेटिक फील्ड इन अ डायरेक्शन एट राइट एंगल्स टू द लाइंस ऑफ फोर्स रेडियस ऑफ पाथ्स फॉलोड बाय देम विल बी सेम रीजन इलेक्ट्रॉन हैज लेस मास देन द प्रोटॉन तो चलिए देखते हैं ये रेडियस ऑफ सर्कुलर पाथ व्हेन द व्हेन पार्टिकल मूव्स इन अ मैग्नेटिक फील्ड एट राइट एंगल्स तो हमने कहा था कि सर्कुलर पाथ में मूव करेगा और रेडियस ऑफ दैट सर्कुलर पाथ इज गिवन बाय आर इज इक्वल टू एम वी बाय क्यू बी नाउ वी हैव प्रोटॉन ऑन वन साइड इलेक्ट्रॉन ऑन द अदर साइड ठीक है एक साइड पे प्रोटॉन है दूसरी साइड पे इलेक्ट्रॉन है हमारे पास तो मोमेंटा सेम है एक तो इनकी ठीक है इनका मोमेंटा सेम है ये एम वी सेम है अब किस पे फील्ड भी सेम है अब चार्ज पे डिपेंड करेगा ना है ना एंटर इन अ मैग्नेटिक फील्ड एट राइट एंगल्स रेडियस ऑफ पाथ विल बी सेम वो कह रहे हैं कि रेडियस सेम होगा अगर मोमेंटा सेम तो पहले चार्ज बताइए कि इलेक्ट्रॉन का कितना चार्ज है और प्रोटॉन का कितना चार्ज है
दोनों का ही प्लस ई और माइनस ई है ना, मैग्नीट्यूड ऑफ चार्ज तो सेम है तो रेडियस सेम होगा, ठीक है असर्शन, करेक्ट है ना असर्शन? यस मैम। हाँ एक सेकंड, ये अच्छा अब इसका रीजन है इलेक्ट्रॉन हैज लेस मास देन द प्रोटॉन, हमने मास को तो देखा ही नहीं, ये चेक करने के लिए हमने चार्ज को कंपेयर किया, तो रीजन जो है वो उससे रिलेटेड नहीं है, वैसे रीजन ठीक है कि हाँ इलेक्ट्रॉन का मास प्रोटॉन से कम होता है, ठीक है, बट वो उसको एक्सप्लेन नहीं कर रहा, तो इसका आंसर है बी, असर्शन एंड रीजन बोथ आर करेक्ट स्टेटमेंट्स बट रीजन इज नॉट द एक्सप्लेनेशन फॉर असर्शन। नेक्स्ट है असर्शन, ऑन इंक्रीजिंग करंट सेंसिटिविटी ऑफ अ गैल्वेनोमीटर बाय इंक्रीजिंग द नंबर ऑफ टर्न्स मे नॉट नेसेसरली इंक्रीज इट्स वोल्टेज सेंसिटिविटी, और रीजन है रेजिस्टेंस ऑफ कॉइल ऑफ गैल्वेनोमीटर इंक्रीजेस ऑन इंक्रीजिंग द नंबर ऑफ टर्न्स, सो कह रहे कि इसका रीजन ये, हाँ क्योंकि देखो कि करंट सेंसिटिविटी और वोल्टेज सेंसिटिविटी में क्या डिफरेंस था, वोल्टेज सेंसिटिविटी इज करंट सेंसिटिविटी डिवाइडेड बाय रेजिस्टेंस, दोनों में सिर्फ रेजिस्टेंस का डिफरेंस आता है, ठीक है दोनों में सिर्फ एक रेजिस्टेंस का डिफरेंस आता है, और इसलिए असर्शन तो बिल्कुल ठीक है कि अगर हम नंबर ऑफ टर्न्स बढ़ाएं तो जरूरी नहीं है कि उसकी वोल्टेज सेंसिटिविटी भी बढ़ जाएगी, क्योंकि वो तो रेजिस्टेंस पे भी डिपेंड करती, तो हम रेजिस्टेंस की गारंटी नहीं दे सकते, ठीक है, सो असर्शन इज करेक्ट। अब रीजन देखना है हमें कि क्या रेजिस्टेंस ऑफ कॉइल ऑफ गैल्वेनोमीटर इंक्रीजेज ऑन इंक्रीजिंग द नंबर ऑफ टर्न्स, तो जब हम नंबर ऑफ टर्न्स बढ़ाते हैं तो कॉइल का रेजिस्टेंस बढ़ता है कि नहीं बढ़ता, ये बताइए, डज इट अफेक्ट द रेजिस्टेंस ऑफ द कॉइल? तो ठीक है हमारा रीजन भी करेक्ट है और उसको एक्सप्लेन भी कर रहा है, तो ये आंसर आ गया ए, रेजिस्टेंस का ही फैक्टर दिया हुआ है ना उन्होंने, इसी की वजह से हम गारंटी नहीं करते कि वोल्टेज सेंसिटिविटी भी इंक्रीज होगी कि नहीं, बिकॉज इट डिपेंड्स अपॉन रेजिस्टेंस, एंड दे आर सेइंग कि अगर हम नंबर ऑफ टर्न्स बढ़ाएंगे रेजिस्टेंस भी इंक्रीज हो जाएगा, सो दैट मीन्स इट्स आंसर इज ऑप्शन ए, बोथ आर करेक्ट। हाँ बस इतने ही थे असर्शन रीजन क्वेश्चंस हमारे, चलिए अब शुरू में आइए फर्स्ट क्वेश्चन एमसीक्यू से स्टार्ट करते हैं, रिवीजन। इनके वैसे आंसर नहीं है, आंसर पता नहीं मैंने देखे नहीं है, आंसर हम देख लेंगे एक बारी वेरीफाई कर लेंगे, वो आंसर होंगे सॉल्व आ जाते होते हैं सैंपल पेपर, बट अभी तो हमारे पास नहीं है, देख लेते हैं, ठीक है अगर हुए कल वेरीफाई भी कर लेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन, विच ऑफ द फॉलोइंग सेक्शन ए है, विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट द प्रॉपर्टी ऑफ इक्विपोटेंशियल सर्फेस, फर्स्ट है दे डोंट क्रॉस ईच अदर, द रेट ऑफ चेंज ऑफ पोटेंशियल विद डिस्टेंस ऑन देम इज जीरो, रेट ऑफ चेंज ऑफ पोटेंशियल विद डिस्टेंस मतलब ये पोटेंशियल ग्रेडियंट हुआ, मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड हुआ ये, वो कह रहे हैं वो जीरो होता है, फॉर अ यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड दे आर कंसेंट्रिक स्फीयर्स, यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड के लिए कंसेंट्रिक स्फीयर्स होते हैं? नो, प्लेन्स होते हैं, एंड दे कैन बी इमेजिनरी स्फीयर्स, वो हो सकता है, तो थर्ड इनकरेक्ट है, थर्ड जो है वो प्रॉपर्टी नहीं है इक्विपोटेंशियल सर्फेसेस की, कि यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड के लिए इक्विपोटेंशियल सर्फेसेस ऐसे होते हैं, प्लेन्स होते हैं, दीज आर प्लेन्स, हमने डायग्राम बनाया हुआ है, कंसेंट्रिक स्फीयर्स नहीं होते, तो आपका थर्ड पार्ट आएगा इसका आंसर, गॉट इट, थर्ड पार्ट विल बी द आंसर। सेकेंड क्वेश्चन, टू पॉइंट चार्जेस प्लस 8q एंड माइनस 2q आर लोकेटेड एट x इक्वल टू 0 एंड x इक्वल टू 12 रिस्पेक्टिवली, द पॉइंट ऑन x एक्सिस एट विच नेट इलेक्ट्रिक फील्ड इज 0 ड्यू टू दीज चार्जेस इज व्हाट, 8l, 4l, 2l और n, तो आपने ये लोकेट करना है किस पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड 0 है, ठीक है चलिए करते हैं सॉल्व, लेट अस सी, there are two point charges plus 8q and minus 2q, ठीक है इनके बीच में डिस्टेंस है l, किस पॉइंट पे लेट अस से दैट डिस्टेंस इज x, द रिमेनिंग डिस्टेंस विल बी l माइनस x, इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो। अब ये देखिए कि पहले तो
ये पॉइंट अंदर नहीं होगा, बाहर ही होगा, है ना, क्योंकि एक चार्ज पॉजिटिव है एक नेगेटिव है। तो अगर यहाँ पे हम प्लस वन कूलम का चार्ज ज्यूम करते हैं तो ड्यू टू दिस डायरेक्शन विल बी दिस साइड एंड ड्यू टू दिस ऑल्सो डायरेक्शन विल बी दिस साइड। तो चलो कोई बात नहीं, हम निकाल लेते हैं। तो ई वन ई टू दोनों की डायरेक्शन इधर है और हमने कहा कि नेट फील्ड जीरो है, सो ई वन प्लस ई टू इक्वल टू जीरो, ठीक है। अब इलेक्ट्रिक फील्ड का जनरल फॉर्मूला क्या है वरुण, आप बताओ वरुण, व्हाट इज द जनरल फॉर्मूला ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड? वरुण जनरल फॉर्मूला ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड बताओ, वरुण इलेक्ट्रिक फील्ड का फॉर्मूला क्या है? Who will tell? 1 by 4 epsilon naught q by r square. K q by r square simply, ठीक है? तो इलेक्ट्रिक फील्ड का फॉर्मूला है K q by r square. Let's use it here. So this is K 8 q by x square. E 2 is K 2 q by l minus x square. आपने साइन नहीं लेना है, because इलेक्ट्रिक फील्ड इज अ वेक्टर क्वांटिटी, हमने ऑलरेडी डायरेक्शन ले ली है ऑन दैट बेसिस, तो साइन नहीं लोगे यहाँ पे। अगर पोटेंशियल होता तो वो पोटेंशियल नेगेटिव होता अगर चार्ज नेगेटिव होता, बट इलेक्ट्रिक फील्ड नेगेटिव नहीं होगा। बस इसको अब आपने सॉल्व करना है, सो के 8 क्यू x 2 by 3 l आ रहा है, एक मिनट, ऑप्शंस में आंसर है ये वाला, लेट मी चेक, आपका कितना आ रहा है आंसर सॉल्व करके? ऑप्शंस में तो दिया हुआ है 8l 4l 2l और l, देखो एक मिनट, कोई साइन की मिस्टेक तो नहीं हुई यहाँ पे? हाँ यहाँ पे माइनस है, ये रहा माइनस, यहाँ पे माइनस आएगा माइनस, तो ये माइनस हो गया, वो प्लस वन हो गया, हाँ ठीक है, तो ये आ गया वन बाय टू, सो एक्स इज टू एल, आपका आंसर है एक्स इज टू एल सी ऑप्शन, थर्ड ऑप्शन, सो द थर्ड ऑप्शन इज ट्रू हियर, एक्स इज टू एल। बच्चे कोई डाउट इस न्यूमेरिकल में तो पूछ सकते हो, इफ एनी स्टेप इज नॉट क्लियर टू यू यू कैन आस्क, ये क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट ऐसे क्वेश्चन आपको आने चाहिए सॉल्व करने। ओके फाइन, चलो बच्चे कल ना अपने सैंपल पेपर साथ में लेके बैठना है, हमने सारे एमसीक्यू करने हैं डिस्कस। थर्ड क्वेश्चन, एन इलेक्ट्रिक डाइपोल ऑफ मोमेंट पी इज प्लेस पैरेलल टू यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड, अमाउंट ऑफ वर्क डन इन रोटेटिंग द डाइपोल बाय 90 डिग्री इज, मतलब 90 डिग्री से रोटेट करना है, थीटा वन थीटा टू, थीटा वन है 0 डिग्री, थीटा टू है 90 डिग्री, तो वर्क डन कितना हुआ? फॉर्मूला है आपके पास ऑलरेडी, तो जस्ट पुट इन द वैल्यूज ऑफ थीटा वन थीटा टू देयर, थीटा वन 0 डिग्री, थीटा टू इज 90 डिग्री, वर्क डन इन रोटेटिंग द डाइपोल इज पी ई कॉस थीटा वन माइनस कॉस थीटा टू, सो दैट इज पी ई cos 0 माइनस cos 90, cos 0 इज 1, cos 90 इज 0, तो वर्क डन आ गया PE, तो आपका वर्क डन आ जाएगा PE, दिस इज योर थर्ड एमसीक्यू, देख लो ध्यान से, कोई डाउट इसमें? पहले वो डाइपोल ओरिएंटेड इलेक्ट्रिक फील्ड के, हमने उसको 90 डिग्री के थ्रू रोटेट करना है फ्रॉम वन ओरिएंटेशन टू द अदर, एंड वी ऑलरेडी हैव द फॉर्मूला वर्क डन विद अस, जब हमने पोटेंशियल एनर्जी निकाली थी डाइपोल की माइनस पी ई कॉस थीटा, उससे पहले ये फॉर्मूला आता है हमारा वर्क, ठीक है?
ओके स्टूडेंट्स फाइन.